आज अपने पेज पर लेके आई हूँ आपके लिए सर्दी जुकाम खांसी के लिए एक अचूक औषधि जो कि हम घर में ही बनाएंगे अपने किचन में। अपने किचन के जो प्रोडक्ट्स हैं उनको लेकर के, जैसे हल्दी है, अजवाइन है, सौंठ है, सौंठ सूखी हुई अदरक होती है और गुड़ है। इसके साथ मिलकर के हम एक अपने किचन में एक कफ कोल्ड की रेमेडी आज बनाते हैं। चलिए आइए देखते हैं इंग्रेडिएंट्स क्या हैं। देखिए ये मैंने 1 चम्मच काला नमक लिया हुआ है। ये 1 टेबल स्पून फुल ये हल्दी पाउडर है और ये 1/2 टेबल स्पून फुल ये अजवाइन है। ये सौंठ है, इसको सूखी हुई अदरक है, इसको सौंठ बोलते हैं। ये है हमारे पास, ये मैंने 50 ग्राम ली हुई है जिसका मैंने ये पाउडर बना लिया है मिक्सी में पीस के। ये मैंने 1 लेमन का लेमन जूस लिया हुआ है और ये हमारा जैगरी है जो कि 150 ग्राम है, जो मैंने वेट कर लिया है घर की अपनी किचन की मशीन में। तो आइए अब हम इससे गोलियां बनाते हैं जो कि खांसी में बहुत हेल्पफुल होती हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले एक पैन में हम जैगरी को मिक्स करेंगे, इसको गरम करेंगे और ये मेल्ट हो जाएगी। जब तक ये मेल्ट होगी जैगरी, जब ये पूरी अच्छी तरह से ये मेल्ट हो जाएगी तब फिर हम इसके बाद इसमें और चीज़ें मिलाएंगे। ये हमारी जैगरी जो गुड़ है वो पूरी तरह से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। जैसा कि आप सबको पता ही है कि हल्दी जो है वो बहुत ही अच्छी एंटीसेप्टिक होती है। कोई भी अगर चोट वगैरह लग जाती तो हम उसमें हल्दी का दूध पीने की सलाह देते हैं। ये हमारी हल्दी सर्दी जुकाम में भी बहुत हेल्पफुल होती है, एंटी बैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक का काम करती है ये। इसमें हमने हल्दी मिला दिया, फिर हम इसमें काला नमक डालेंगे, ये भी सर्दी जुकाम में बहुत यूज़फुल होता है। अजवाइन डालेंगे। अजवाइन जो है वो पाचन में मदद करती है और प्रेगनेंसी के बाद आफ्टर डिलीवरी अजवाइन का पानी पीने की सलाह दी जाती है डॉक्टर्स के द्वारा भी, ताकि पेट का डाइजेशन सही रहे। और ये एज ए एंटीसेप्टिक भी वर्क करती है अजवाइन। ये हम अपने इसमें डाल देंगे जैगरी के सिरप में जो कि अभी बन गया है। इसके बाद हम इसमें लेमन जूस डालेंगे। ये लेमन जूस में साइट्रिक एसिड होता है, तो इसकी वजह से ये इसमें ऐसा हो जाता है, लेकिन इससे कोई बात नहीं है। साइट्रिक एसिड होता है जो कि विटामिन सी की कमी हमारी बॉडी में पूरी करता है, विटामिन सी। और ज़्यादातर सर्दियों में हमारी बॉडी में विटामिन सी की कमी हो जाती है, इसी वजह से हमें जुकाम हो जाता है और इसलिए हमने लेमन जूस डाल दिया। अब हमारा ये इस तरीके से बन गया है। सर्दियों में ये हमारा सिरप जो है वो बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाता है, ठंडा हो जाता है, इसलिए इसकी आराम से गोलियां बन जाती हैं। और अगर बरसात का मौसम है या गर्मी का मौसम है तो इसको आप एज अ सिरप के फॉर्म में स्टोर कर सकते हैं और 1-1 चम्मच सुबह शाम पी सकते हैं। अब इसमें हम अपना मेन इंग्रेडिएंट डालेंगे सौंठ, जो हमने डाला है। ये अदरक है, ये कफ कोल्ड में बहुत ही हेल्पफुल होती है इसको ठीक करने के लिए। इन सारी चीज़ों को मिला के अब हम इसको ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद हम इसकी गोलियां बनाएंगे। इस तरीके से जम गया है गुड़, क्योंकि आजकल सर्दी का मौसम है। तो अब हम क्या करेंगे, एक ये मैंने देशी घी लिया हुआ है, इससे थोड़े से हाथ ग्रीस करके और हम इसको गोलियां बना लेंगे। इसको ऐसे लेकर के ये थोड़ा सा कंसिस्टेंसी इसकी थिक हो जाती है, हाथ में ही चिपकने लगता है, इसलिए हमें इसको हाथ को ग्रीस करना पड़ता है। इस तरह से हम इसकी छोटी छोटी गोलियां बना लेंगे और इसको बच्चों को ये बहुत पसंद आती है क्योंकि कड़वे कफ सिरप पीने पड़ते हैं खांसी के लिए। ये गोली जो है वो गुड़ की बनी हुई है। 1 गोली सुबह, 1 गोली शाम को लेनी है और इसके बाद पानी नहीं पीना है। पानी इसलिए नहीं पीना है क्योंकि ये पूरी टोटली आयुर्वेदिक है और इसको ये हमारे गले में चिपकी रहे कम से कम आधे घंटे, तो ये ज़्यादा इफेक्ट दिलाती है और खांसी में तुरंत आराम मिलता है। ये देखिए मैंने कुछ गोलियां बना के रखी हैं। कफ कोल्ड की हमारी होम रेमेडी है, इसको आप ट्राई करिए और मेरी रेसिपी कैसी लगी है आप मुझे कमेंट करके बताइए और मेरा पेज लाइक करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।